दोस्तों हम कुछ प्रश्न पूछेंगे और प्रश्न जैसे आपके स्क्रीन में आएगा तो उसका उत्तर देने के लिए आपको 5 सेकंड का समय दिया जाएगा। इसलिए अगर आप सबके सही सही उत्तर देते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपने उसमें कितने सही उत्तर दिए और कितने गलत। तो चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न के साथ। सवाल नंबर 1, मैथिली निस्सा फेस्टिवल कहाँ पर मनाया जाता है? एक बार और पढ़ता हूँ, मैथिली निस्सा फेस्टिवल कहाँ पर मनाया जाता है? आपका समय शुरू होता है अब। इसका जवाब है रूस। प्रश्न 2, काला घोड़ा कला महोत्सव कहाँ पर आयोजित किया जाता है? इसका जवाब है महाराष्ट्र। अगला सवाल, ऐसा कौन सा पक्षी है जो दूध से पानी को अलग कर देता है? दोस्तों इसका जवाब है हंस, क्योंकि हंस ही एक ऐसा पक्षी है जो दूध में मिले पानी को छोड़ देता है और दूध को पी लेता है। अगला सवाल, ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना कब की गई थी? इसका जवाब है 1969 में। अगला सवाल, स्टेट जनरल के अधिवेशन का शुभारंभ कब हुआ था? इसका जवाब है 5 मई 1789 में। अगला सवाल, भारत में वित्तीय वर्ष कब से प्रारंभ होता है? इसका जवाब है दोस्तों 1 अप्रैल। दोस्तों यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके अवश्य बताएं। उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छी लगी होगी और अपने दोस्तों के साथ भी अवश्य शेयर करें और लाइक करें। नए प्रश्नों के लिए हमें सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही और भी अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में आपको बता सकूं।